कहाँ रह गया काला चश्मा। अब हम कुमराट आबशार से काला चश्मा की तरफ जा रहे हैं और देखते हैं कि वो कैसी जगह है। दरियाब हमारे रास्ते के साथ साथ बह रहा है और बड़ा ही खूबसूरत नज़ारा है। इसमें कोई शक नहीं कि कुमराट बहुत हसीन वादी है। कुमराट के यही नज़ारे हैं जिनकी वजह से सयाहों की तादाद यहाँ पर रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। ये आप सामने देख भी रहे हैं कि बिल्कुल नेचुरल कंडीशन है। उसमें दरिया में एक दरख्त गिरा हुआ है लेकिन वो भी खूबसूरत लग रहा है और उसके आसपास फैला हुआ जंगल और इसके बाद ये ऊंचा नीचा पत्थरों वाला रास्ता उसके साथ आगे जा रहा है। शोबी जोर लगा, जोर लगा, जोर लगा, शाबाश। क्या कर रही है? अब दरिया थोड़ा सा हमसे बाएं तरफ थोड़ा दूर बह रहा है और घने जंगल के दरमियान से हम आगे काला चश्मा की तरफ रवां दवां हैं। अभी थोड़ा पीछे चढ़ाई मुश्किल थी और बिल्कुल आखिरी लम्हों पे चढ़ाई पर बाइक मेरा स्लिप हुआ और मैं हाफ़ डाउन हो गया। शुक्र है मुकम्मल डाउन नहीं हुआ, बाइक भी महफूज रही। दरिया दो शाखों में तकसीम हुआ और इसके बाद दोबारा मिल रहा है, एक जजीरा नमा भी बन रहा है। चलो चलो, कहाँ रह गया काला चश्मा। वैसे अब तक जहाँ मैंने देखा इतने ज़्यादा कुदरती नज़ारे और भरपूर कुदरत बहुत कम जगह नज़र आती है। शोएब तेनू फड़का ना दे। कुछ और बाइकर्स भी हैं, वो आए हुए हैं और इस वक्त कुकिंग करने में मसरूफ़ हैं दरिया के किनारे पर। बड़ा कमाल का मंज़र है।
काला चश्मा अभी हमें मिल नहीं रहा, हम उसकी तरफ रवा दवा हैं। सख्त चढ़ाइयाँ भी आ रही हैं कई जगह पर। आगे पाकिस्तान के परचम लगे हुए हैं और छोटे मोटे होटल्स हैं, कहीं यही तो काला चश्मा नहीं है? काला चश्मा यही है। काला चश्मा लो जी, हम काले चश्मे में पहुंच गए हैं। है जी काला चश्मा। काला चश्मा।